morning was right. Anupam sir, thank you for the honor having you. Raghav, thank you for the great music. Shant and Shubhinder ji, amazing songs. I think today we are here for the song launch. I think two songs launching. I think it has come out very well, sound wise and visuals also. So I think we are going to see some exciting stuff. But first thing, I'm honored that I got to work with children. I think it's like they say that children are equal to God, and I think these kids have been amazing and very naughty, very fun, non-stop energy. And I think we used to get tired, they never got tired, so it was a great honor. And the cast, I got lucky to work with very, very popular actors. Surbhi has played Tuntun Mausi, and Makaranji has played Skandi's character, Navneet Kaur, she played Kachika's character, and Anupam sir plays Guru Shambhu's character. One thing I saw was that when, of course, our Raja Indra Varma is also here. So one thing what I've learned from Anupam sir is like when I first time I had to direct him, I was very, very nervous, obviously. So when I saw him act, what I realized was the difference between a good actor and a great actor. Like in the moment I walked in, he made me revise the script. He made me improvise my script, which he didn't have to. But he corrected whatever mistakes. I was a first time director, he understood that. And he corrected me a few things. And he guided me rightly, and the shot taking was outstanding. I think one of the scenes in the film was where we go, he had like, in what everybody thought it'll take 2 hours, I think it was done in 20 minutes, the shot. And Anupam sir is such an outstanding actor. Really honest to work. And all these kids also, one take artists, okay. All of them. One take artists. So I'm very, very excited to be here, and of course songs, music, Raghav, I think he's done an outstanding job. I think I have, I'm actually just met him, I think about 6 months or 8 months ago, and he's so good. I mean, he's so fast, he communicates so well. I mean, we all know creative people are generally not such a great communicator, outstanding communicator. More than that, he can do anything. In the sense, he can sing, he can dance, he can play any instrument. And that's why we have such an outstanding music track. I think we all heard Diggy Diggy Dum Dum. I think that's awesome. I mean, all these songs are awesome. So thanks to Raghav. And he brought, of course, a world famous music singers, Shanti and Chukwinder ji. So I'm very excited. So, I can promise you that this is going to be a very, very different experience for the Indian audience and Indian children. I'm sure they will love it. Thank you so much. Sir, के लिए एक बार. You know कि करना चाहिए मेरे साथ म्यूजिक की नहीं करना चाहिए. हमारी मुलाकात हुई ही थी. 8 महीने पुरानी बात है और हमारे को एक कॉमन फ्रेंड ने मिलाया था. मतलब 5 मिनट के लिए. At a theater. And then I told sir, I said sir, don't take me, don't let me do the music. Let me pitch for it. And आप मुझे बताइए आपको कौन सा गाना चाहिए, आपका मेन गाना क्या है. तो टाइटल ट्रैक था एंड आई कॉल्ड जुनेजा जी, हु इज द लिरिसिस्ट. जुनेजा जी हैं, ही इज आल्सो हियर. ही केम टू द स्टूडियो जुनेजा जी एंड रोट द लिरिक्स. आइए जुनेजा जी, आइए आइए प्लीज, इतना खूबसूरत दिखा है. तो जुनेजा जी वेरी ग्रेसफुली केम टू द स्टूडियो एंड हमने बोला छोटा भीम तो आना ही है गाने का, लेकिन ऐसा कुछ लिखना है जो बहुत लाइक ज़बान पे चढ़ जाए. ही इज डन द लिरिक्स फॉर द एंटायर एल्बम, फिनोमिनल लिरिसिस्ट. एंड इन्होंने आके 10-15 मिनट, जुनेजा की खासियत यह है कि वो 5 मिनट लगाते हैं काम करने में, ज्यादा टाइम नहीं लेते. उन्होंने, मैंने उनको बोला कि भी ऐसा है, छोटी पिक्चर है, जो अपना छोटे बच्चों की पिक्चर है, छोटा भीम है, यू नो द कैरेक्टर, इट्स फर्स्ट टाइम लाइव एक्शन, तो कुछ बढ़िया लिखिए. तो ही केम अप विद डिग डिगी डम डम, डिगी डिगी डम डम, वहीं के वहीं 5 मिनट में मेलोडी बनी और हमने वो उतना सेक्शन बना दिया, डिगी डिगी डम डम, डिगी डिगी डम डम, छोटा भीम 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 गिटार लेके.
एंड देन दैट मच इज द सेक्शन दैट आई कॉल्ड राजीव जी एसेट सर दिस इज व्हाट वी हैव डन अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो हम इसको और डेवलप करेंगे एंड ही हर्ड इट ही सेड इट साउंडिंग फैबुलस प्लीज गो अहेड एंड दैट्स हाउ डिगी डिगी डम डम हैपेंड एंड देन आई रोप्ड इन ज्योतिका I also got a lot of other child artists who have performed on this track and on the track that Shan has sung. One of them is my son Kian Sachar, who's also here. Come here. Come. So he's also sung a couple of lines in the film. This is his first ever film. It's a very proud moment for me also to have my own son at Interesting. And it's been an amazing experience overall. बच्चों के साथ जब तक खुद के बच्चे नहीं होते ना तब तक बच्चों से इतना प्यार नहीं होता। Welcome bhai, thank you so much for being here and doing this. Thank you यार राघव जो भी मुझे बोलता है मैं बचपन से तुम सुनते आ रहा हूँ मुझे टेंशन आ जाती है अपने बचपन से हाँ हम भी मेरी भी बचपन ही चली आपका तो चल ही रहा है अभी और चलेगा 50 साल I'm sure भाई जब यू नो बच्चों की फिल्म नहीं कहूंगा फैमिली एंटरटेनर है समर में इस बार सब जाने वाले मम्मी पापा क्या क्या डिफरेंट रहता है व्हेन यू सिंग फॉर अ मूवी लाइक दिस डेफिनेटली बच्चों की फिल्म बहुत कम बनती है जबकि बहुत ज़्यादा बननी चाहिए मुझे पिछली वाली बचपन की वही बम बम बोले गाना बना था बनाने कितने साल पहले वही मुझे गाने का मौका मिला था उसके बाद से मुझे नहीं लगता कोई बच्चों की फिल्म या बच्चों का कोई गाना भी बना हो उसके बाद हम डी डी डम डम सुन रहे हैं अभी और सबसे अच्छा मुझे ये लगा कि जो बच्चे हैं ना बिल्कुल बच्चों की तरह इनोसेंस जो होती है ना एकदम उनमें वो सारी पूरी कास्टिंग इतनी कमाल हुई है कि सब में जैसे हैं वैसे ही नज़र आ रहे हैं नहीं तो कई बार बच्चे कुछ ज़्यादा अपना वो बच्चा दिखाने ज़्यादा क्यूट बनने जाते हैं ना तो थोड़ा सा अननेचुरल लगता है लेकिन ये बहुत ही नेचुरल बच्चों ने काम किया है एंड ऑफ कोर्स राघव के बारे में मैं जितनी तारीफ करूँ उतना कम इतना मतलब ऑलराउंडर कंपोजर शायद बहुत कम है लेकिन उनकी उम्र के हिसाब से अपनी तो क्या 40 इंस्ट्रूमेंट सीख लें होंगे 41 हाँ दैट्स एवरी ईयर ही लर्न द न्यू इंस्ट्रूमेंट टू एक्चुअली इट्स होल्डिंग हिम बैक वरना अब तक सौ दो से इंस्ट्रूमेंट्स और सीख लेते हैं एंड सिंगर अभी अपने इतना अच्छा लाइव उन्होंने परफॉर्म किया और सारा इंस्ट्रूमेंटेशन प्रोडक्शन हर म्यूजिक की हर पहलू पर उनकी दखल है सो इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू वर्क विद देम बिकॉज वी आर फ्रेंड्स फर्स्ट वी आर फ्रेंड्स फर्स्ट एंड यू नो आई हैव टू से दिस सॉन्ग आई जस्ट कॉल्ड शान वंस एंड आई सेड ब्रो देयर इज दिस फिल्म दैट आई एम डूइंग वुड यू बी so graceful to come on board and sing for us it will be amazing bahut acha gana hai abhi meri awaaz mein hai lekin main apni awaaz change karna chahta hu aapki agar awaaz aa jayegi to char chand lag jayenge jo lag gaye hain aap dekh hi rahe hain shan has been a very dear friend for years and years I'm so happy to reconnect and work with him again he is one what a positive person what a positive personality pura matlab aate hain to pura vibration phail jati hai positivity ki he's always been like that and very very gracious राघव इज अ वेरी क्यूटेस्ट बॉय इज वेरी नाइस तो इसका एक पेट अल्फाज है जो जिससे ये मुझे हमेशा बुलाता है सुखी जी जब भी बोलो सुखी जी गाने करेंगे सुखी जी अच्छा फिर मेरा भी करो महाराज करो एक दिल लगी हुई है एक क्योंकि अभी आज ही किसी न्यूज़पेपर की बड़ी अच्छी बात जो आई है जो बात मेरे कहने से अच्छी नहीं है वो पहले भी अच्छी थी मैं एक जरिया बन गया कि एक कंटेस्टेंट बन के निकाल मलंग होना पड़ता बस है ना तो वो मैं जब गया तो मैंने फिल्म जो सॉन्ग है इसकी पिक्चराइजेशन देखी मैंने कहा फटाफट से बन गया उसके बाद मैं गाना सीखता रहा समझता रहा शब्दों को उनका उच्चारण भी तो मज़ा आया बहुत मज़ा आया आई रियली मस्त से थैंक कि राघव ने मुझे कंसीडर किया उसे फैबुलस ऑनर और बच्चों की बात आती है तो मुझे ऐसा लगता है कि ये मेरा गुड लक है कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है मैं फिल्म भी देखने जा रहा हूँ ना कि प्रीमियर मैं ऑडियंस के साथ देखूंगा और वो मुझे मैं रियली वेरी मच एक्साइटेड छोटे छोटे किड्स छोटे छोटे किस तरह से नेचुरल जैसे शान ने कहा कि नेचुरल फॉर्म में वो एक्ट कर रही है कुछ भी बनावटी नहीं मुझे बहुत बेहद पसंद है मैं आज भी कॉमिक्स पढ़ता हूँ मुझे लाइट हार्टेड रहना बहुत अच्छा लगता है और मैं ये फिल्म देखूंगा जरूर देखूंगा मैंने पूरी दुनिया देखी और अनुपम जी मैं
दो म्यूजिक डायरेक्टर मिले इस गाने में, राघव और एक अनुपम। पूछ लो, अनुपम जी का एक्सप्रेशन देखता था, गाता था, एक्सप्रेशन देखता था, पिक्चराइजेशन में गाता था। तो मैंने इनको कहा, मैं क्या, दो दो म्यूजिक डायरेक्टर ने मुझे घेर रखा है। सो ही इनहेंस दैट फ्रेग्रेंस ऑफ द सॉन्ग ऑल्सो। मैं जब अनुपम जी को देखता हूँ, ये तो बड़े एक्सलेंट, ना कि एक बहुत अच्छे बेहतरीन एक्टर ही, पर बड़े मनमौजी हैं, बहुत लाइट हार्टेड एंड वेरी मच सिंसियर अबाउट हिज कन्वर्ट इन एवरीथिंग। और राघव डिले चाहिए, यहाँ से ये हटा दो, यहाँ से सब कुछ कर दो, एंड देन द रिजल्ट्स व्हेन वी रिकॉर्डेड, आई वाज आफ्टर हिम, आई वाज लाइक सुखी जी मैं आपके पीछे पढ़ने वाला हूँ, सो प्लीज मुझे माफ करिएगा, लेकिन मैं आपको बहुत फोन करूंगा, आपने ये गाना करना है, आपकी आवाज में ये गाना मतलब चार चांद लग जाएंगे गाने में। एंड ही वाज वेरी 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 स्वीट, ही सेड ठीक है 100% कर लेना। फिर हम लोगों का जब फाइनली जिस दिन स्टूडियो आए, उस दिन उन्होंने देखा अनुपम साहब को परफॉर्म करते हुए, बिकॉज वी हैड द वीडियो, एंड एज ही वॉज लुकिंग एट हिम, ही वॉज एक्सप्रेसिंग एंड ही एडेड सो मच मोर टू द सॉन्ग, जो पहले नहीं था गाने में। वो आपका स्टार्टिंग वाला जो है पूरा का पूरा पंजाबी जो वाइब दी है, उन्होंने मतलब बैठे बैठे बोला वाह भाई। और हर में हमेशा होता है सुखी जी के साथ, अगर आप कुछ काम कर रहे हैं, आपने जो गाना बनाया था वो गाना वैसा नहीं रहने वाला, वो गाना कंप्लीटली चेंज हो जाएगा फॉर द बेटर, एंड इट्स ऑलवेज द केस। एंड वी हैड अ ब्लास्ट डूइंग दिस, एंड इमीडिएटली एज सून एज ही वॉज डन, ही कॉल्ड अनुपम सर, he was sitting outside, he called Anupam sir, yes. And he said, kya bana diya, maza aa gaya. And you know, that is the energy that we are looking for, and that gives me so much of confidence, and what a pleasure to have such amazing talent, such dear friends and amazing talent in the film. Thank you so much, Abhi. Thank you so much for sharing all of that. And yahan pe ab main aapse kuch matlab inki energy se match karna बहुत मुश्किल था। पहले दिन तो मुझे लगा मैं थक गया, बिकॉज इनके सवालात, इनकी कोशिश, इनकी सादगी और इनकी स्पॉन्टेनिटी, उसको मैच करना बड़ा मुश्किल है। बट दे आर सच वंडरफुल चिल्ड्रन। इसके तो अभी बाल हैं, पहले तो मेरा और इसका हेयर स्टाइल सेम था, अब इसके बाल आ गए। सबने बहुत अच्छा, इट्स वंडरफुल। एक बहुत फेमस डायरेक्टर ने कहा है हॉलीवुड के, कि व्हेन चिल्ड्रन आर इन द फ्रेम डोंट एक्ट, बिकॉज नोबडी इज लुकिंग एट यू, and that's it, honesty, because you can't match the spontaneity of the children. But this was a crash course for me, this was a complete learning experience for me. It's very important to bring in the child in you, because wo zinda rakhta aur wo young bhi rakhta hai. To mujhe sabse bahut kuch seekhne ko mila, bahut mujhe pyar diya in logon ne, aur humne kafi sare mastiyan bhi ki, maine inke liye kuch khana wana bhi mangwaya tha ek do baar, Donuts, burger, french fries, इनको शान को नया गाना गाए तो याद नहीं होते वर्डिंग्स, मगर इन्होंने सब आपको वर्डिंग बता दी, मेरे डायलॉग बता सकते हैं। इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस, थैंक्स टू राजीव एंड मेघा एंड थैंक्स टू प्रोड्यूसर्स। I had a great time because we were shooting in Registan mein, hum udhar Jodhpur mein shooting kar rahe the, it was very hot, but the result hai, I think it's so wonderful, it's so colorful. Maine aaj colorful kapde easily pehne, warna mujhe black, grey, white pehne ko milta hai, to mujhe laga ki aaj main is energy ko match karunga, and maine zindagi mein bhi red pant nahi pehni hai. yellow socks hai, but awesome. I felt good that I said I've met a comfortable zone. Well, wonderful. Thank you for making me learn so many things. Thank you so much, sir. Rajiv sir, sir ने कुछ याद करने की, कुछ सीखने की बात की। इस फिल्म के साथ कौन सी चीज़ें जो हमेशा याद रह जाएगी और आपने सीखी? Sir, Anupam sir, again, thank you so much for your presence. It means a lot to us. So, first things first, I think when we started making this film, हमारे लिए चैलेंज थी। वो चैलेंज फर्स्ट थिंग वाज हाउ नो वन हैज मेड रिसेंटली किड्स फिल्म, एंड हाउ डू वी मेक दिस किड्स फिल्म
not just at level of Bollywood but also level of international. So the our goal was not thinking about today but planning for the tomorrow. We need to make a film that will not only be story wise good but visually also it had to be stunning. So this was the first mission for the movie, which means we had to get high caliber actors. And of course, from Anupam sir to Makarand Deshpande ji to Navneet Kaur, Sanjay ji. Sanjay ji, can please, we forgot to call you. He's played Raja, please come onto the stage. He's played Raja Indra Varma, the king of Dholapur, and he's done a fabulous job. So we had to make sure ki hamare paas achha actors ho. That was the first thing, and then obviously jitna visuals achhe utna music chahiye tha. So we were able to get Raghav ji. Like, of course, when I met him first time, I was very confused. Itna sara talent ek aadmi mein kuch to lapda hai. So I took my own time. So it started with one song, then it became two songs, four songs, then the background score the entire film is handling. So and is also the most important is the voice of Dhanyan. He is outstanding voice. Amazing. Raghav bhai, matlab itna talent ek saath. Ye Rajiv ji nikalwa rahe hain sir, mujhe to pata bhi nahi tha. Badhiya hai, aise hi hona chahiye sir, sabke saath aise director milne chahiye. Raghav bhai, ek Dhanyan wala dialogue bol. Main ek cheez bolna chahta hu, ye maine aaj gadha लगाई है. मेरा पहला रोल, जिंदगी का पहला रोल, हनुमान अपना रामलीला में, हनुमान की सेना में बंदर का था. I was in fifth standard. और उसके बाद आज पहली बार मैंने ये गदा अपने कंधे पर लगाई. लिटरली अपना चाइल्डहुड. मैं आज बड़ा भी हूँ. आज सर भीम बन गए. अरे वाह, बस ऐसे में तो जीना आराम करते थे, मेरे को बोलने नहीं देते. बोल रहा हूँ, इतनी देर से बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरे हाथ से माइक छीन लिया तुमने. राइट, सो मेघा मैम, क्विकली, यू नो वी कम टू यू, प्रोड्यूसर के तौर पे नहीं बल्कि एज अ सिन लवर, व्हाट डू यू हैव टू से इफ यू हैव टू यू नो सम अप दिस एंटायर थिंग जो हमने यहां करा. Like you can see, we all are very excited, very, very excited for the movie. A big thanks, and we're really honored to be on stage with Anupam sir, Sukhvinder Bhaji, Shan sir, everybody. I mean, it's been a great experience working with such big actors, itne diggaj kalakar, and ye chote chote jo bacche hain, like they are like super chota packet, bada dhamaka, like I always say. They know what to say, when to say, super energy. You all have seen how we are promoting the movie, going to cities. All the kids, सिर्फ कहने की बात नहीं है, जब आप उनके बीच में जाओ तो देखने को मिलता है कि वो सारे बच्चे सच में भीम को कितना प्यार करते हैं. Everybody has a different story to that connects with भीम, छुटकी, कालिया. You know, each an individual has a different connection. So we are so happy that we have made this movie and we are really looking forward that audience हमको उतना ही प्यार देगी जितना आज तक छोटा भीम कार्टून को मिलता है. और बहुत दिल से बनाई हुई चीज है, उम्मीद कर रहे हैं कि दिलों तक पहुंचेगी और उन पे राज करेगी. I am sure, थिएटर से सीधे दिलों तक 31 तारीख को. हाँ जी, ये भीम की माँ है. पक्का? Yes. देख लिया? Really? Oh, thank you, बता दिया. मेघा जी, of course we know you playing that character, so thank you so much उस अवतार के लिए भी. We'll have a quick question answer session. कहाँ से आ रहे पहले सवाल? अलग एक्सपीरियंस होता है. आपने बताया अभी मजा आया आपको, कुछ बचपन की यादें अगर आप अपने. मैं तो एक बड़ा पॉपुलर शो करता था, सेना समथिंग टू अनुपम अंकल, वो बहुत पॉपुलर शो था. उसमें मैंने एक छोटे से 3 साल के बच्चे से पूछा था, जब 2 साल का था, मैंने कहा कैन यू काउंट, मैंने कहा यस, 1 2 3 4 5. फिर मैंने कहा कैन यू गो हायर, यस. मैं कुर्सी खींची, उस पर चढ़ी, कहती है 1 2 3 4 5. नो, आई थिंक इट्स बहुत कुछ इनसे मिला. और ये आज के युग के बच्चे हैं, आप इनसे वैसे नहीं. मैंने बहुत सारी फिल्मों बच्चों के साथ काम किया, तो ये वैसे बच्चे नहीं है जो बोलते हैं अंकेल मैंने वायदा नहीं. दे आर वेरी स्ट्रेट, दे आर वेरी मॉडर्न चिल्ड्रन, दे आर वेरी अवेयर ऑफ दिस थिंग, दे आर अवेयर ऑफ द मोबाइल फोन्स. यू कैन लर्न, एक्चुअली यू कैन सिट डाउन एंड लर्न फ्रॉम देम सो मेनी थिंग्स. I mean, I'm also interested in it. I don't go on a set as a person who knows what he is doing.
I go as a on the set as a person who is seeking something from everybody. और इन दोनों में से कौन सा था जो ज्यादा शरारती है? ये मैं और ये मुझे लगता है पैदा ही हुआ था भीम का रोल करने के लिए, छोटा भीम का रोल करने. He is very mature, very very calm, very nice. She is very naughty and ये तो जो है चुप नहीं रहता है. इसको चुप रहना नहीं आता. अभी भी दिल तो बोलता ही जाता है. इसको चुप रहना नहीं आता. सो देयर वाज सो मच स्पॉन्टेनिटी एंड एज राजीव सर इट्स एक्चुअली एन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड फिल्म. द स्पेशल इफेक्ट्स, द वीएफएक्स आर सो सो गुड. सो वी विल रिक्वेस्ट द ऑडियंसेस टू वॉच दिस फिल्म विद द चिल्ड्रन. माँ बाप को एक साथ फिल्में देखने का मौका नहीं मिलता बिकॉज या तो वो बच्चों के लिए फिल्म होती है या फिर माँ बाप के लिए होती है या फिर वयस्कों के लिए होती है. बट आई थिंक दिस इज देयर चिल्ड्रन. इफ दे वांट टू मेक देयर चिल्ड्रन, इफ पेरेंट्स वांट टू मेक देयर चिल्ड्रन हैप्पी, दे बेटर वॉच दिस फिल्म. राजू और तेरे बेस्ट फ्रेंड्स हैं ये दोनों. बेस्ट फ्रेंड्स हैं जी. मैं काली हो गई. ये तो चलता रहेगा. एक सवाल है. आई हैव अ क्वेश्चन. हमको टुन्नी मौसी वाले वो लड्डू मिले थे क्या? तो मौसी से ही पूछना पड़ेगा. मौसी जी लड्डू है क्या? मौसी जी आ जाइए. कम ऑन सुरभि जी के लिए जोरदार तालियां हो जाए. एंड मैम कम. सबको मिलेंगे अभी लड्डू. मुझे चाहिए. आई एम हियर फॉर दोस लड्डू. जो तो यू डेफिनेटली गोना गेट इट. वेलकम मैम. लड्डू अकेला खा जाएगा जी. मैम पूछिए. अनुपम जी सेजन फ्रॉम भास्कर. मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि लोगों ने आपको, दर्शकों ने आपको बहुत कम डांस करते हुए देखा है, तो इसमें आपने डांस किया है बहुत समय बाद, तो क्या कहना चाहेंगे? मैं बहुत बुरा डांस करता हूँ. मैंने इसलिए आपने मुझे ज्यादा डांस करते देखा नहीं है. मगर अभी जल्दी आप देखेंगे. मैंने कल राघव के साथ कुछ किया है उसके स्टूडियो में जो इन्होंने सरप्राइज रखा. थैंक गॉड मैं दिखाने वाला था इनको. सर ने बहुत अच्छा डांस किया है. झूठ बोल रहे सर. क्या अच्छा डांस करता हूँ? चलिए अच्छा डांस करता हूँ. इनका सर्टिफिकेट मिल गया. नो आई थिंक आई डांस विद द इमोशन. But I'm not. I wish I was a great dancer also. But I dance with the emotion. मुझे बड़ा अच्छा लगा जब सुखी जी आपने मुझे फोन किया. इन्होंने बहुत सारे गाने गाए हैं और पर गाने से पहले या गाने के दौरान इनका फोन आया. इन्होंने कहा कि मैंने आपकी एक्टिंग देख के गाना गाया है. तो बड़ा बड़ा रेयर होता है. मैंने सिंगर लाइक यू, अमेजिंग सिंगर लाइक यू कॉल सर एंड टेल यू. सो आई थिंक इमोशन क्लियर हो जाए, इमोशन कन्वे हो जाए तो डांस ही उसका होता है. मैं एक्टिंग का डांस करता हूं. अनुपम जी योर सेंटर. हां जी राहुल हियर फ्रॉम द फिल्मी चर्चा. हां जी पहले आपसे सवाल है शान और सुपिंदर जी से. मेरा सवाल ये था सर, आपके 40 साल पूरे हुए इंडस्ट्री में और ये कोइंसिडेंट है कि उसका सेलिब्रेशन आप छोटा भीम के साथ कर रहे हैं? नहीं यार, डे बिफोर यस्टरडे मैंने 40 साल पूरे किए. बट तो ऐसा लगता पलक चपकते गुजर गया. असली काम तो अब शुरू किया है. इतने साल तो मेहनत कर रहा था, अब मैं एंजॉय कर रहा हूँ काम का. ये साल जो है वो दीज आर जस्ट नंबर्स. आई फील दैट फॉर ए पर्सन. और बेस्ट चीज़ है कि हमारी एक्टिंग का कोई सिलेबस नहीं होता. आप 90 साल की उम्र में भी अच्छी काम कर सकते हैं अगर आपकी बॉडी और आपका माइंड जो है वो काम करे. बट थैंक यू टू छोटा भीम टीम फॉर सेलिब्रेटिंग 40 इयर्स ऑफ माय. अब मैं इसको प्रिटेंड कर सकता हूँ कि इन्होंने मेरे लिए ही रखा है. तो आई एम हैप्पी टू बी स्पेंडिंग दिस 40 इयर्स ऑफ सेलिब्रेशन विद दिस टीम. अनुपम जी एक सेकंड. अनुपम जी ने अपना 40th ईयर मेरे साथ सेलिब्रेट किया है एंड आई एम द हैप्पीएस्ट बिकॉज़ वी मेट यस्टरडे फॉर द फर्स्ट टाइम. आई हैव ऑफ कोर्स बीन अ ह्यूज फैन. यस्टरडे वाज 25th. आप किसी को पर्दे पे देख रहे हैं, आप कुछ सीख रहे हैं, लेकिन उनकी प्रेजेंस 1.5 घंटा हमने टाइम स्पेंड किया उसके अंदर. उन्होंने गाना भी गाया, उन्होंने मेरे साथ शूट भी किया, उन्होंने गिटार भी पहनी, उन्होंने ऐसा कुछ मुझे लगा नहीं कि मैं उनको पहली बार मिल रहा हूँ. मुझे ऐसा लगता है मैं सालों से जानता हूँ. दैट इज व्हाट इज ब्रिलियंट अबाउट अ पर्सन लाइक अनुपम सर, दैट आप पहली बार किसी को मिल रहे हैं और उस आदमी को ऐसा लगे कि आप सालों से उनको जानते हैं. अब मेरी तो बहुत गहरी दोस्ती हो गई और आपको बहुत
बहुत फंकी चीज देखने वाली है हमारे I think it, this celebration or this event is for Chota Bheem. Let's concentrate on Chota Bheem and ask questions only about Chota Bheem. मैं तो हूँ ही और अगले 40 साल तक मुझे झेलना है आप लोगों को. But I'm very happy to see these children here. आप लोग कहाँ से आए हैं बच्चों? भूख भी लग रही है इनको. पीछे वाले जो बच्चे बैठे हैं सर, अब आपने जिक्र किया मैं बता दूं आपको. I'll just come to you. Mrs. Nidarshana Ramesh Govani जी है हमारे साथ, who's a philanthropist and of course owner of Kamala Mills. Ma'am, मैं request करूंगा please मंच पे आइए. She's also the founder and trustee of Kamala Ankibai Chamandiram Govani Trust and MD of Kamala Group of Industries. And it's because of her that we have these little rock stars here. So मैं चाहूंगा ma'am एक बार please मंच पर आएं. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Mrs. Nidarshana Ramesh Govani जी. आप बहुत सारे एफर्ट्स लेती हैं. वेलकम मैम. तो अनुपम सर वाज आस्किंग कि कहां से ये बच्चे आए हैं. वाज जस्ट टेलिंग हिम ये क्वेश्चन तो आपको बच्चों से ही पूछना चाहिए. हमारी ट्रस्ट के बच्चे हैं और हर टाइम पर हम ऐसे प्रोग्राम्स में उनको शामिल करते हैं, स्पेशली कैंसर पेशेंट बच्चों को भी लाते हैं. तो आज ही हमने कहा हर्ष को कि प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर से बात करके फर्स्ट शो हम 31st. पहले की बात करें तो कमर्शियल सिनेमा का जो इवेंट होता है सिंगर को बहुत कम मौका मिलता था स्टेज पे आने का. अभी वक्त बदल रहा है, इस बार क्या कहना चाहेंगे कि आप लोगों को भी इवेंट में बुलाया जाता है सिंगर्स को? ये कब की बात है? पहले कम होता था क्योंकि मेन स्टार कास्ट और प्रोड्यूसर डायरेक्टर स्टेज पे होते हैं. पंजाबी का शब्द पुड़कना. मैं तो 25 साल से पुड़क रहा हूँ स्टेज पे, लॉन्चिंग पे, प्रीमियर पे. शान आपसो ये यार, ये तो कोई गल ना हुई, नथिंग लाइक जी. इस बार नहीं, कई बार ऐसा हुआ होगा भी, लेकिन एक्चुअली क्या हो जाता है कि ज़्यादातर म्यूजिक चूंकि फिल्म के रिलीज से पहले आता है तो म्यूजिक को एज अ प्रमोशन फॉर द फिल्म उस बहाने भी म्यूजिक लॉन्च का एक बहुत महत्व हो जाता है. तो कहीं ना कहीं वो बात तो जाहिर सी है कि म्यूजिक लॉन्च पर फिल्म के बारे में भी कुछ बातें हो, फिल्म के बारे में भी प्रमोशन हो. आई थिंक दैट इज ऑल्सो वन. जैसे यहाँ हम बार बार यही कहेंगे कि 31 मई को हम सिंगर्स भी वही कहेंगे आप जरूर जाके फिल्म देखें. हम सब एक ही परिवार है, एक ही यूनिट है, वी आर ऑल देयर फॉर ईच अदर. तो ऐसी कोई बात नहीं कि म्यूजिक में सिर्फ म्यूजिशियंस की बात हो या म्यूजिक की बात हो, क्योंकि इट्स अ प्रमोशन फॉर द फिल्म. तो और म्यूजिक तो ऐसी चीज़ है कि फिल्म आती है चले जाती है, लेकिन गानों के जरिए फिल्म की लाइफ और चलते रहती है. तो हम तो रहेंगे, कोई टेंशन नहीं. ऑलराइट, वी टेक वन लास्ट क्वेश्चन. या अनुपम सर, पहला सवाल आपसे है. जैसे आपने बताया कि बहुत ही कम उम्र में आपने स्टेज के थ्रू नाटक की शुरुआत कर दी थी, आपके एरा में, आपके एज में, आपके वक्त में और आज के बच्चों में क्या डिफरेंस देखते हैं आप? किस तरह का टैलेंट देखते हैं सर आप? मासूमियत कभी चेंज नहीं होती है, ये बच्चों की मासूमियत ही है. आई थिंक मैं तो बहुत साल तक मैं आल्सो आई केम फ्रॉम अ लोअर मिडिल क्लास फैमिली एंड वेंट टू हिंदी मीडियम. आई थिंक आज के बच्चों का अवेयरनेस बहुत ज्यादा है, मेरा हमारा अवेयरनेस उतना नहीं होता था. हम छोटे से इलाके में रहते थे. बट आई थिंक दैट्स व्हाट वाज द स्ट्रेंथ ऑफ माइन आल्सो. हमारी मेरी मासूमियत और मेरी सेंस ऑफ अमेजमेंट जो है वो मेरी ताकत है. आई होप कि आज के बच्चे भी जो हैं, बिकॉज दे आर सो कॉन्फिडेंट, बिकॉज दे आर उनको सब कुछ नॉलेज मिली हुई है या सब कुछ उनको इंफॉर्मेशन है. बट इंफॉर्मेशन को नॉलेज में बदलने के लिए जिंदगी जीनी पड़ती है और उसके लिए सेंस ऑफ वंडर रखना बहुत जरूरी है. इनका खतरा यह है कि इनका सेंस ऑफ वंडर जल्दी जा सकता है, क्योंकि सब कुछ गूगल पे है ना, ये कर दो, ओवर स्मार्ट एटसेट्रा एटसेट्रा. तो मेरी इनसे दरख्वास्त है कि इनके पेरेंट्स से खासकर दरख्वास्त है कि इनका बचपना बरकरार रखें. और खासकर क्योंकि ये फिल्मों में काम कर रहे हैं तो लाइट जल्दी मिल जाती है, फोकस जल्दी मिल जाता है. But I think I'm very privileged to born in a lower middle class family in a small town with a sense of wonder because I still have it. Hello. Anupam ji. Anupam ji. Anupam ji. Hi. Chaitanya. Yeah,
फर्स्ट ऑफ ऑल हार्टी कंग्रेचुलेशन फॉर कंप्लीटिंग 4 decades. I mean, पता ही नहीं चला आपको. Yes, मुझे भी नहीं पता चला. अच्छा, I have heard you sing live in concerts with, you know, renowned gazal singer and classical singers. So, Raghav, he's an excellent singer. You telling me? I was not aware of this. Yesterday this has happened. He's sung very well. Ask me any, this question. Any possibility of you singing for Chota Bhi? There is no way with Sukhvinder ji and Shan ji being on the set. ये ना होते तो मैं फिर भी कोशिश कर लेता. सवाल ही पैदा नहीं होता. आज मुझसे ऐसा हूँ तो मेरे बहुत पुराने दोस्त, तो मत करो ऐसा. मत करो. हाँ जी, आपका क्या? सर, हमने अक्सर देखा है कि बॉडी पे टैटू हमेशा लोग करते हैं, तो आपने एक नया ट्रेंड को देखा, तो आपने सर पे टैटू किया, उसके बारे में क्या कहेंगे आप? अरे बाप, मेरे पास दिखाने लायक सिर्फ सर ही है, बाकी चीजें छुपी हैं जो दिखाने लगे. मेरा मतलब बॉडी शर्ट. नो, आई थिंक इट वाज इजी बिकॉज़ ये सब इन्होंने किया हुआ था. हमने कोई डिस्कशन, इन्होंने शुरू में बोला था कि मैंने इनको कहा था, बट ये बना के लाए थे पूरा, और मेरे सिर पर बिल्कुल फिट हो गया था. मेरे सर पे सारी विग्स फिट हो जाती हैं. इट्स ए वेरी गुड लुकिंग हेड. लोगों का चेहरा यहाँ से यहाँ तक होता है, मेरा यहाँ से यहाँ तक है ना. तो अच्छा लगा मुझे वो करना. मतलब मुझे बाल बाल लगाऊंगा और ये सब करूंगा, मेरा बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था उसमें. आई थिंक आई वांट, आई लाइक माय फेस. थैंक यू सर. ऑलराइट, ऑन दैट नोट लेडीज एंड जेंटलमैन, दैट्स ऑल आई हैव फॉर यू. थैंक यू सो मच सर. जाते जाते, यू नो, एक